बेटा तू नहीं बचेगी, इस गली का कुंफू पांडा मैं ही हूँ। कहा था ना आज तेरा सूप बना के ही रहूंगा। अरे ओ मेरी डार्लिंग, ये देखो तुम्हारे लिए एक अच्छा सा मुर्गा लाया हूँ। ये क्या लगता है सो रही है? यही अच्छा मौका है भाग के पार्टी करने का। रुक जाओ। अरे डार्लिंग, मैं तो ये मुर्गा बाजार में बेचने जा रहा था। मुझसे होशियारी करने की जरूरत नहीं है। कभी तो मुझे सांस लेने का मौका दिया करो, हरदम मुझे घर में ही कैद करके रखती हो। अब मैं बच्चा थोड़ी ना हूँ। मालिक ये देखो क्या है मेरे पास। भाभी जी नहीं है, चलो भाग चलते हैं। तुमने उसे क्यों मारा? वो मेरा काफी अच्छा दोस्त है। ये तुम्हारे इस निकम्मे दोस्त ने तुम्हें भी बिगाड़ दिया है। बस